तो रुको जरा। सुनो, ये चीनी कहाँ से लाए? मार्केट से लाया। क्यों, क्या हुआ? अरे मैंने चाय में 1 किलो चीनी डाल दी, पर फिर भी चाय मीठी नहीं हुई। पूरी बोरी खराब है। अरे वो चाय तुमने किसी को दी तो नहीं? नहीं, अभी सिर्फ माँ जी को ही दी हूँ। अरे पागल, वो चीनी की बोरी नहीं थी, वो यूरिया खाद की बोरी थी। खेतों में डालने के लिए लाया था। अरे तू मेरी माँ को भी मारेगी।